चक्षुर ने निज सेना का सुना जबी संघार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि में गाने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीया अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चक्षुर था अभिमान में, गरजता हुआ आया मैदान में। वो सेनापति असुरों का वीर था, चला था महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी चलाए तभी। जभी तीर तोरों से टकराते थे, तो दिल शूर वीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बलवा का घबरा गया, खड़ग हाथ से लेने को आ गया। किया वार गर्दन पे तब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी तभी। बुझा शक्ति पर मारा तलवार को, वो तलवार टुकड़े गई लाख हो। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जभी लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्र काली तभी क्रोध कर। असुर दल का सेनापति मार कर, चली काली के रूप को धार कर। गरजती खड़ग को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई। पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जमीन पर सुलाती हुई। लहू की वह नदियां बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया तभी रूप भैंसे का धार। गरज उसकी सुन के लगे भागने गन, कई भागतों को असुर ने संघारा। खुरों से दबा कर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमीन आसमां को गरज से हिलाया, जमीन आसमां को गरज से हिलाया। पहाड़ों के सींगों से उसने उखाड़ा, श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने लगे करने देवी के गण हाकारा। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मार किलकारी आई। लिया शंख चक्र गदा पद्म हाथों, वह त्रिशूल परसा ले तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, वह दैत्यों का करने थी संघार आई। लिया बाज भैंसे को निज पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की देह पलटाई।
बना शेर सन्मुख लगा गर्जने वो, तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया, लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के वो आया। जो नर रूप की माँ ने गर्दन उड़ाई, तो गज रूप धारण किया फिर गिलाया, लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने, तभी क्रोधित होकर जगत मात चंडी, लगी नेत्रों से अगन बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रगटी ज्वाला, लगी अब असुर को ठिकाने लगाने, उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी वो, लगी पाँव से उसकी देखो दबाने, दिया काट सर भैंसे का खड़ग से जब, तो आधा ही तन असुर का बाहर आया, तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया। चली क्रोध थे मैया ललकारती, तब किया पल में दैत्यों का सारा सफाया, चमन पुष्प देवों ने मिलके गिराए, अप्सरों व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीयाध्याय में है महिषासुर संहार, चमन पड़े जो प्रेम से मिटते कष्ट अपार। आदिशक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास, मुख प्रसन्न से माता के चरणों शीश झुकाए, करने लगे वे स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं। तेरी जयकार मनाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। जय दुर्गे या भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभय दान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी की। तुम महातेज शक्तिशाली, तुम ही हो अद्भुत बलवाली, तू रण चंडी तू महाकाली, तुम दातों की हो रखवाली। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। तुम दुर्गा बन कर तारती हो, चंडी बन दुष्ट संहारती हो, काली रण में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी सवारती हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे।
पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े तेरे दर पर कर जोड़ खड़े। वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पा जाते क्यों से लड़े। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति पर मान तुझे। हर दिक की है पहचान तुझे, हर दास का माता ध्यान तुझे। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं, वेदों का पाठ सुनाते हैं। विष्णु जी चवर झुलाते हैं, शिव शंभु नाद बजाते हैं। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। तू भद्रकाली है कहलाई, तू पार्वती बन कर आई। दुनिया के पालन करने को तू आदि शक्ति है महामाई। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू दयावान दाती मेरी, हर मन की आस बुझाए तू। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। निर्धन के तू भंडार भरे, तू पतितों का उद्धार करे। तू अपनी भक्ति दे करके भवसागर से भी पार करे। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। है त्रैलोकी में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा। गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। ओ दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पूजा माता। हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना साथ बना माता। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो। भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तू कृपा करे कल्याण भी हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। देवों ने प्रेम पुकार करी, माया पे झट प्रसन्न हुई। दर्शन देकर जग की जननी, तब मधुर वाणी से कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें, माथे ना कर चल दिखलाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। तब भद्रकाली ये बोल उठी, तुम कर
ही मैं संकट दूर करूं तब ही इतना कह अंतर ख्याल हुई। तब चमन खुशी हो तब ने कहा जय जगतारणी भवानी माँ। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है। लिखते लिखते ये दुर्गा पाठ मेरा भी मन हर्षाया है। नादान चमन पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो। जो पाठ प्रेम से पड़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए। सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए। उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना। हम तेरे ही गुण गाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजा मन लाए। दुर्गा पाठ का कहता हूँ 5वां मैं अध्याय। एक समय शुंभ निशुंभ दो हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था ये सारा जहान। इंद्रादि को जीत कर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े सभी। लगे कहने ए मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूपा तू सुखदायनी। तू लक्ष्मी है सिद्धि सिंहवाहिनी, है बेअंत रूप और कई नाम है। तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है। तू विष्णु की माया तू संसार है। तू ही अपने दासों की रखवार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू हर प्राणी में चेतन आधार है। तू ही बुद्धि मन तू ही अहंकार है। तू ही निद्रा बन देती दीदार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के है छाई हुई, क्षुधा रूप सब में समाई हुई। तेरी
शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू है कृष्णा तू ही क्षमा रूप रे, ये ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है, तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के ये भक्ति बढ़ावे, तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के भंडार भरती, तू ही वृत्ति बन के कल्याण करती, तेरा स्मृति रूप अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू तुष्टि बनी तन में विख्यात रे, तू हर प्राणी की तात और मात रे, दयाबन समाई तू दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भरम उपजा रही, अधिष्ठात्री तू ही कहला रही, तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति ज्वाला है प्रचंड रे, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड रे, तू ही रिद्धि सिद्धि की भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, चमन का भी उद्धार कल्याण हो, तू दुखिया अनाथों की गमखार हो, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे, चमन हर जगह में मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। राजा से बोले ऋषि सुन, देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ, रूप पार्वती धार, गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान, इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है ध्यान रहे, ये स्तुति मेरी ही गा रहे, है शुंभ और निशुंभ के डराए हुए, शरण में हमारी है आए हुए,
शिवा अंश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वो बनी कालिका। धरे शैल पुत्री ने ये दोनों रूप, बनी एक सुंदर बनी एक रूप। महाकाली जग में विचरने लगी और अम्बे हिमालय पे रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहाँ, विचरती पहाड़ों में अम्बे जगह। अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज जी के देखी है एक सुंदरी आज ही। चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो भाल लो, रतन है त्रैलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिन वो बेसूद है। वह बलवान राजा है किस काम का, न पाया जो साथी ये आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। ये सुनकर वचन शुंभ का दिल बड़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा। जाओ देवी से जाके जल्दी कहो, कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा। मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वो कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रैलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, सभी विपत्ति अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रत्न हो क्यों नष्ट करती सुंदरताई को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, ना भटकोगी वन में ना दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिलाना विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूत की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहा डांट कर सुन अरे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वो दैत्य बलवान है, वो दुनिया में शहजोर धनवान है। सभी देवता उससे हारे हुए, छुपे फिरते गए डर के मारे हुए। ये माना के रत्नों का मालिक है वो, सुना ये भी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में पलवान पाऊंगी मैं, उसे कंस अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरी ना कर यूं अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक
जीत सका ना कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से, बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को दो मेरा संदेश। चमन कहेगा दैत्य जो वो फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। नव दुर्गा के पाठ का छठा है ये अध्याय, जिसको पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषि राज कहने लगे सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृत्तांत को हुआ क्रोध से लाल, धूम्र लोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी असुर को सेना लेकर जाओ, केशों से तू पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार। चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध में किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चौं तरफा था फिर रहा जगदम्बा का शेर। धूम्र लोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंड मुंड तब दैत्यों से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती घर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी है बलवाली, जिसने मेरी सेना ये मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, चमन इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। भगवती भक्तु, इस प्रकार महाबली धूम्रलोचन का नाश आदिशक्ति भवानी अंबिका ने हुंकार मात्र से कर दिया। उसकी विशाल सेना को सुरेश्वरी के वाहन महाप्रतापी सिंह ने
क्षण भर में ठीक उसी प्रकार नष्ट कर दिया जिस प्रकार घास के विशाल भंडार को अग्नि पल भर में नष्ट कर देती है। अब सुनिए 7वां अध्याय। चंड मुंड चतुरंगिनी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से चले करने 2 हाथ। गए हिमालय पर भी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी मां अंबिका खड़ी वहां मुस्काए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे ढाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी ज्वाली, निकली दुर्गा के मुख से तब ही महाकाली। खाल लपेटी चीते की गल मुंडन माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड्ग विशाला। लप लप करती लाल जुबा मुंह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी महाकाली। अट्ठ हाथ कर दी तब दैत्यों में भाई, मार धाड़ करके की असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पाँव नीचे पीस दिए लाखों मत वाले। मुंडों की माला में काली चीज परोए, कईयों ने तो प्राण गिदर के मारे खोए। चंड मुंड ये नाश देख आगे बढ़ आए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड्ग से ही कई असुरों के टुकड़े कर दिए, खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीले। चंड मुंड का खड्ग से लीना सी सूतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संघार, शुंभ निशुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंड मुंड को मार कर आई वो तुम आप, आज से घर घर होवेगा तेरे नाम का जाप। जो श्रद्धा और विश्वास से 7वां पढ़े अध्याय, महाकाली की कृपा से संकट सब मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ ये चमन करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान। आद्याशक्ति ने काली रूप में चूंकि चंड और मुंड नामक महादैत्यों का नाश किया, इसलिए अखिलेश्वरी ने मां काली को यह वरदान दिया कि भक्तगण उन्हें चामुंडा के नाम से जानेंगे तथा कल्याणी चामुंडा अपने भक्तों की त्रास सदा सदा मिटाती रहेंगी। आज भी भक्तगण अपने कष्टों के संहार के लिए देवेश्वरी चामुंडा की शरण ग्रहण करते हैं और करुणामयी भगवती चामुंडा उनके कष्ट हर लेती हैं। प्रस्तुत है 8वां अध्याय। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश, सुन
कारण हुआ निशुंभ उदास। तभी क्रोध करके बढ़ा आप आगे, इकट्ठे किए दैत्य जो रण से भागे। कुलों की कुले असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें फिर सुनाई। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों के निशान तुम मिटा के। आधा युद्ध और शुंभ थे दैत्य योद्धा, भरा उनके मन में भयंकर क्रोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ भाए, चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा वह शुंभ अभिमानी, चला आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरी माने चढ़ाई। वह टंकार सुन गूंजा आकाश सारा, महाकाली ने 7 किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा, वाणिज नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्मानी, चढ़ी हंस माला कमंडल निशानी। चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों में लाई, शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णु वंशी। वारा अंश से रूप वाराही आई, वह नरसिंही से नारसिंही कहलाई। ऐरावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब ये आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार, प्रगटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दूत संदेश ये दैत्यों को पहुंचाओ। जीवित रहना चाहते हैं तो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रैलोक का दे वो राज संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिव दूती हुआ नाम, इसी चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्यों ने शिव शंभु की मानी एक न बात, चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। आसुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़। दैत्यों पर सब देवियां करने लगी प्रहार, छिन भर में होने लगा असुर सेना का संहार। दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नव दुर्गा का छा रहा था वह तेज अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर, अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर। ये संग्राम देख गया दैत्य धीर, तभी युद्ध करने बड़ा रघुवीर। गदा जाते ही मारी बलशाली ने, चलाए कई बाण तब काली ने।
लगे तीर सीने से वापस फिरे, रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुदर दैत्य का जब जमीन पर बहा, हुए प्रगट फिर दैत्य गीला कहा। फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। ये बढ़ती हुई सेना देखी जभी, तो घबरा गए देवता भी सभी। विकल हो गई जब सभी शक्तियाँ, तो चंडी ने महाकाल का से कहा, करो अपनी जीवा का विस्तार तुम, फैलाओ ये मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे, वो धरती के बदले जुबा पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पिए जाओ तुम, ये लाशें भी भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा, तो मारा असुर निश्चय ही जाएगा। इतना सुन महाकाली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबरा कर हुआ व्याकुल नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई, अपनी खड़ग से दैत्य की गर्दन काट गिराई। शीश कटा तो लहू गिरा, चामुंडा गई पी। रक्त बीज के रक्त से सके न निश्चर जी। महाकाली मुंह खोल के खाई, दैत्य के रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरने न पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रसन्न हो काल का। असुर सेना सब दीन संघारी, युद्ध में भयो कोलाहल भारी। युद्ध में भयो कोलाहल भारी। देवता गण अति तब हर्षाई, हरियो की शक्ति पद पाई। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया की स्तुति गाए। चंडिका तब दीनो वरदाना, सब देवन का कियो कल्याणा। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, और ये चमन दिया शक्ति ने। और ये चमन दिया शक्ति ने। जो ये पाठ पढ़े या सुनाए, बनवाचित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। माँ संपुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। सभी भंडारे भर डालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। तीन काल है सत्य ये, शक्ति का वरदान। नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार। इसी के आश्रय चमन हो भवसागर पार। नवरात्रों में जो पड़े देवी के मंदिर जाए, कहे मार्कंडे ऋषि मनवांछित फल पाए। वरदाती वरदायनी सबकी आस पुजाए। प्रेम सहित महामाया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया की मन मंदिर जब आए। किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। नव दुर्गा के पाठ का 8वां ये अध्याय। निस दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। किसी जगह भी शुद्ध हो पढ़े या पाठ सुनाए। चमन भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। राजा बोला ए ऋषि, महिमा सुनी
अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संगार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषिराज कहने लगे राजन सुन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं 9वां अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुंभ ले कटक कपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को घेरा, तभी चढ़ा मां काली को भी क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुंभ लिए सेना को आया, गदा उठाकर महाचंडी को मार निधाया। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रण में लगी चमकने वैसी की तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयानक ललकारे। दैत्य लगा रण भूमि में माया दिखलाने, एक से लगा अनेक वे अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षण भर में वे योद्धा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर डाली, काली ने तीखे त्रिशूल से काट में डाली। काली ने तीखे त्रिशूल से काट में डाली। सिंह चढ़ी मां अम्बे ने प्रलय दिखलाई, सिंह चढ़ी मां अम्बे ने प्रलय दिखलाई। चंडी के खंडे ने हाहाकार मचाई, भर भर खप्पर दैत्यों का लौटी गई काली। पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्य को मूर्छित करके पृथ्वी पर दे डाला। शुंभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा, अट्टहास कर गर जावे बलशाली योद्धा। अट्टहास कर गर जावे बलशाली योद्धा। अट्टहास कर गर जावे बलशाली योद्धा। अष्टभुजी ने दैत्य की छाती मारा तीर, हुआ प्रगट फिर दूसरा छाती से बलवीर। बढ़ा वह दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड्ग लिए चंडी बढ़ी किया दैत्य संघार। शिव दूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कौमारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्माणी ने मंत्र पढ़ फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा धीर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संहार, त्रैलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। 9वां अध्याय की कथा कही सुख सार, पाठ मात्र से ही मिटे भीषण कष्ट अपार। ऋषिराज कहने लगे मारा गया निशुंभ, क्रोध भरा विमान से बोला भाई शुंभ।
अरे चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा न आए, करती है अभिमान तू बल औरों का पाए। वरदाती बोली तभी दुष्ट तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रैलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है ये सारा संसार। चंडी काली ऐंद्री सब ही मेरा रूप, एक हूँ मैं अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सिंह पर दाती ललकारती, भयानक अति रूप थी धारती। बड़ा शुंभ आगे गरजता हुआ, गदा को घुमाता तरजता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेला असुर राज था लड़ रहा। अकेला असुर राज था लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा उधर लड़ रही, वह हर वार पर आगे थी बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी हुई ना वह मैया अधीर। जरा भी हुई ना वो मैया अधीर। तभी शुंभ ने हाथ मुगदर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वे चलाया। तो चक्कर से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पर होके टुकड़े वे दो। गिरा धरती पर होके टुकड़े वे दो। उड़ा शुंभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह, तो मस्तक का नेत्र वही खुल गया। तो मस्तक का नेत्र वही खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न बनी चंडी वो, उड़ी वायु में देख पाखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहाँ चंडी से शुंभ लड़ता रहा। वहाँ चंडी से शुंभ लड़ता रहा। मारा रण चंडी ने तब थप्पड़ एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पराक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध से अपना मुंह खोल कर, गरज कर भयानक शब्द बोल कर, लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा, निशान आज तेरा मिटा जाऊंगा। निशान आज तेरा मिटा जाऊंगा। क्या सन्मुख मेरे तेरी औकात है, तरस करता हूँ नारी की जात है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी, अगन क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। अगन क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। मेरे हाथों से बचने ना पाओगी, मेरे पाँव के नीचे फिस जाओगी। ये कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा, भवानी को ये देख गुस्सा चढ़ा। भवानी को ये देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर, गिरा खटके फिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने संहार, सभी देवतों ने किया जय जयकार। सभी देवतों ने किया जय जयकार। खुशी से वो गंधर्व गाने लगे,
नृत्य करके माँ को रिझाने लगे, चमन चरणों में सिर झुकाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का, जो प्रीति से पढ़े श्रद्धा से गाएगा, वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा, शरण में जो मैया की आ जाएगा, शरण में जो मैया की आ जाएगा, शरण में जो मैया की आ जाएगा। आदि भवानी की कृपा मनोकामना पाए, चमन जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए, कली काल विकराल में जो चाहो कल्याण, आदि शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान, श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ चमन दिन रैन, कृपा से आदि भवानी की मिलेगा सच्चा चैन।